श्लोकय चक्षुर्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः. I'd like to offer my humble pranams to my eternal spiritual master, Nitya Liberational Mr. Bhatt, Brahman Spirit, Shikshadya Sattara Shri Shri Bhakti Nanda Nayagura Swami Maharaj, and to Srila Bhagavan Maharaj, and to all the assembled Vaishnavas and Vaishnavis, and to all the guests who have come here on this very auspicious day. Although Shivaratri was last week, we are very pleased that we can be here with you today to celebrate that occasion. A very auspicious occasion, because Lord Shiva was a very special personality, or is a very special personality, because Lord Shiva is eternal. Just like the Supreme Lord, Lord Sri Krishna is eternal, so is Lord Shiva. Lord Shiva is a very special person because he has many qualities, many different qualities. Very difficult to understand Lord Shiva. But it is said in our Shastra that of the greatest rivers, Ganga is the greatest of rivers. Of all the Shastras, Srimad Bhagavatam is the greatest of Shastra. And of all the deities, Sri Krishna is the greatest of deities. And of all the personalities, Lord Shiva is the greatest of Vaishnavas. And so we're present here to celebrate his appearance day on Shivaratri. And he, as you know, is sitting in a very austere position, in a very austere place. In Kailash, he's with Parvati Devi, and he's always in meditation. And the question arises, who is he meditating on? What is he contemplating? And why is he dressed with matted locks? He's dressed with a snake around his neck, and he has a deer skin around his waist. And he's in the Himalayas, in the freezing cold, and meditating so hard. What has made him do that? And what has made him drink the poison that was churned from the milk ocean that came out, and he had to keep it in his neck? Why did he keep it in his neck? And so many questions arises of Lord Shiva. Why is the Ganga flowing from his jata? And why is he so important? So, just as a brief introduction, I'd like Maharaj to help us to understand this personality of Lord Shiva. Forgive me, I spoke in English, but Maharaj will speak in Hindi. And Maharaj is coming from a line of spiritual masters, teachers from Chaitanya Mahaprabhu, who appeared 500 years ago. So Chaitanya Mahaprabhu is Sri Krishna himself, and he has appeared to propagate the chanting of the Hare Krishna Maha Mantra, which we will take part in later after Maharaj has spoken. And Maharaj will enlighten us about Shiva Tattva. Om Agyanati Virandrasya Gyanavanjana Salakaya Chakshurmritam Jena Tasmai Sri Gurave Namah. Gurave Gaurachandraya Radhika Vetadare Krishnaya Krishna Bhaktaya Tadabhaktaya Namah. Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Sri Gaurabhakta Vrinda. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Aap log sab Hindi samajhte hain? पता नहीं आप लोग किस देश में रह रहे हैं, हिंदी भूल गई कि अपने मातृभाषा और नौ भूलना नहीं चाहिए, अपने भारत के सभ्यता संस्कृति को भी भूलना चाहिए. जननी जन्मभूमिश्च सर्गादपि गरीयसि, मतलब वेद उपनिषद में कहते हैं मातृ और मातृभूमि जो है स्वर्ग से भी बड़ी है. इसमें माँ के को भी भूलना भी नहीं है और अपने मातृभूमि और मातृभाषा की कभी भूलना नहीं है. और अपने परंपरा के उसी प्रकार भी रखे, अपने पुत्र करना और परिवार जो भी बातें हैं
कम से कम अपने मातृभाषा में शिक्षा भी देनी चाहिए। यही भारत के सभ्यता संस्कृत है। आज सारे भारतवर्ष विश्व ब्रह्मांड की ध्वजा देकर क्यों चलते हैं? भारतवर्ष की सभ्यता संस्कृति जिसमें विशेष करके रामायण महाभारत वेद उपनिषद जिसके श्रीमद भागवत में उज्जवल नक्षत्र की भांति विराजमान है, इसलिए सभी देशों के लोग आज भारतवर्ष की सभ्यता संस्कृति और पारमार्थिक विचार के लेकर चलते हैं। आज ऐसे भी विश्व में देश नहीं है जिस देश में हमारे भारतवर्ष के राम और कृष्ण की कथा नहीं प्रचार हो रही है। यहाँ तक भी मुस्लिम कंट्री में इसराइल आदि जितने भी मुस्लिम देश है जहाँ पर रामायण अथवा महाभारत अथवा भागवत के लिए जाना भी मना भी है, तथा भी आज तक भी ऐसे भी देश नहीं है जहाँ पर हरे कृष्ण की कथा लोग नहीं जानते हैं। शायद आप लोग सभी जानते हैं हरे कृष्ण टेम्पल इस्कन मंदिर के बारे में, आप लोग जानते हैं प्रभुपाद के बारे में जानते होंगे शायद। तो सबसे पहले मैं वसमती अपने गुरुपाद पद्म नित्य वेदांत श्रवण कृष्ण महाराज तथा नित्य लीला कृष्ण विष्णुपाद अष्टप्रस्थ वेदांत नारायण कृष्ण महाराज के चरण कमल में अनंत कोटि साष्टांग दंडवत ज्ञापन करता हूँ। तत्पश्चात नित्य लीला कृष्ण विष्णुपाद अष्टप्रस्थ भक्ति वेदांत स्वामी महाराज एवं उपस्थित मातृवृंद गौरगत सज्जनवृंद हरिकथा के वासु श्रोतृवृंद एवं इस मंदिर के परिचालक महोदय सेक्रेटरी और सभियों के चरण कमल में मेरा यथार्थ धन्यवाद प्रणाम स्वीकार। आप लोगों ने बड़ी कृपा करके मुझे अवसर दिया, सुयोग दिया कुछ शिव जी के बारे में आलोचना करने के लिए। श्रीमद् भागवत में श्री सुखदेव गोस्वामी पाद इतने सुंदर रूप में शिव जी की महिमा बताया, मैं क्या बताऊं। कहते हैं वैष्णवानां यथा शंभु निम्नानां यथा गंगा, जितने भी वैष्णव है और होने वाले भी है समस्त वैष्णव में सर्वश्रेष्ठ जो है शिव जी। शिव जी के साथ किसी के साथ तुलना नहीं कर सकते। ये तक भी शास्त्र में लिखा हरि और एकात्मा, हरि माने नारायण और कृष्ण और हर माने शिव जी। शिव और हरि में एक और आत्मा अर्थात प्रियत्व हेतु इतना उनके प्रियत्व है, मित्रता है, इसलिए कहा जाता है हरि और एकात्मता। शिव जी बहुत उदार है क्यों वैष्णव है, इसलिए वैष्णव होने के लिए इनकी उनकी उदारता महानता ग्रेटनेस वर्णन नहीं कर सकते। किंतु शिव तत्व बहुत भी जटिल भी है, सब लोग समझ नहीं पाते, कई कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। जैसे रामेश्वर सेतु बंधन आदि के समय यही तत्व के लेकर के बहुत लोग कंफ्यूज हो गए, क्योंकि वहां पर नाम रखेगा रामेश्वर। आप लोग साउथ इंडिया में जाते हो वहां पर रामेश्वर सेतु बंधन है ब्रिज, जहां पर स्वयं भगवान रामचंद्र बानर सेनाओं के लेकर के जब कुछ करने लगे लंका के तरफ, तब उस समय समुद्र में सेतु बंधने के लिए पहले ब्रिज बंधने के लिए स्वयं भगवान शिव जी के जो है स्थापना की बालू के द्वारा, और स्थापना करके स्वयं भगवान शिव जी की भी पूजा आदि की दिखाई, तब उस समय नाम रह गया रामेश्वर। तो ये रामेश्वर शब्द जो है अर्थ होता है साधारण अर्थ होता है जिससे जिनकी ईश्वर राम है, जस्व ईश्वर राम इति रामेश्वर। और कुछ लोग कहने लगे समास अधिकरण नहीं, राम भी ईश्वर है और शिव जी भी ईश्वर है, और कुछ लोग कहने लगे नहीं जिनकी ईश्वर शिव जी है, यही लेकर के दंड होने लगे। आज तक भी लोगों में कंफ्यूज हो जाते हैं कौन भगवान है, राम भगवान है कि शिव जी भगवान है। तब उस समय स्वयं शिव जी जो है और उस मूर्ति से प्रकट होकर के बोले नहीं जस्व ईश्वर राम, जिनकी ईश्वर ही राम, अर्थात स्वयं शिव जी बोले मैं स्वयं प्रभु के सेवक हूं। तो
इसी प्रकार अनेकों लोगों की अनेकों प्रकार मतभेद देखा जाता है, किंतु रामायण आदि अध्ययन करने से पता चलता है। जो लोग रामचरित मानस आदि अध्ययन आदि कर लेते हैं, इसलिए कहते हैं कभी भूल से कभी शिव की कोई निंदा ना करें, क्योंकि बहुत लोग कहते हैं उल्टी सीधी शिव जी के नाम कह देते हैं तो अपराधी बन जाता है। अथवा कोई राम के मानते हैं शिव जी की नहीं मानते, कोई शिव के मानते हैं राम के नहीं मानते, वो दोनों अपराधी हो जाते हैं। इसलिए शिव के प्रति हमें अधिक आदर होना चाहिए, और शिव जी जैसे उदार है ऐसे संसार में कोई नहीं हो सकता। स्वयं क्या करते हैं, वस्त्र आदर धारण नहीं करके वो स्वयं भगवान के लिए सब रखते हैं, और शिव जी के पास कोई भी जाते हैं जो मांगते वो दे देते हैं। जैसे शिव पुराण में कथा है, एक गांव के एक लड़की थी, वो घूमते घूमते कहीं उसके बेल प्राप्ति हुई, बेल जानते हैं बेल प्राप्ति हुई, तो सोचने लगे ये बेल को मैं कैसे तोड़ू। तो उसके पता नहीं था उस गांव में बहुत पुराना एक शिव लिंग था, तो उन्होंने क्या कि उस बेल के द्वारा क्या शिव लिंग में जो है पछाड़ने लगे, तो बेल फट गया, और बेल फटने के साथ ही साथ शिव जी प्रकट हो गए। और भगवान की इच्छा से उसी दिन था क्या शिवरात्रि। शिवरात्रि में दो काम करना पड़ता है, तीन काम करना पड़ता है, एक बेल बेलपत्र गंगा जल चढ़ाना पड़ता है। जब तक शिव जी में गंगा जल और बेलपत्र, समझ में आ रहा है, बेलपत्ता गंगा जल और बेल जब तक नहीं चढ़ाए शिव जी प्रसन्न नहीं होते। आज तक भी इंडिया में ये तीन चीज शिवरात्रि के दिन चढ़ाना पड़ता है, बेल बेलपत्र मान बेलपत्ता और गंगा जल। इसलिए आज तक भी लोग भी लेकर हरिद्वार से कामर में जो है वो जल लेकर के आते हैं, विभिन्न मंदिर में जो है वो गंगा जल चढ़ाते हैं। शायद आप लोग टीवी में देखे होंगे, हजार हजार लोग हरिद्वार से पैदल में और वो कामर और उसमें पानी भर कर पानी लेकर चढ़ाते हैं, क्योंकि शिव जी में ये तीन विशेषता है। और जो लोग कोई शिव जी के पास मांगते दे देते हैं, तो लड़के जब बेल तोड़ा शिव जी के मूर्ति के ऊपर लिंग के ऊपर शिव जी प्रकट वर मांगे, कि वर मांगे शिव जी प्रसन्न हो जाए, और कोई उपासना की जरूरत नहीं होती शिव जी। शिव पुराण में ऐसी भी कथा है, एक चोर था, चोरी करना था उसको, इधर उधर घूमते घूमते कहीं उसको मौका नहीं मिला चोरी करने के, कुछ नहीं मिला, तो एक जगह में देखा एक शिव मंदिर था। आप लोग इंडिया में जाते हैं शिव मंदिर बिल्कुल जो है एयर कंडीशन होता है, एयर कंडीशन जानते हो, माने सारी तरफ दरवाजा खुला है शिव मंदिर। आप जाएंगे इंडिया में जाएंगे ज्यादातर शिव मंदिर में जो है कोई दरवाजा नहीं रहते हैं, आप जब जाओ दर्शन शिव जी देते रहते हैं। तो एक चोर देखा कि शिव जी के मूर्ति के लिंग के ऊपर एक तांबे के जो घड़ा लगा हुआ था, पानी डालते है ना टप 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 रे पानी पर, तो वो सोचने लगे ये चलो आज तो कुछ नहीं मिला, कम से कम तांबे के जो घड़ा को मैं लेकर के जाऊं और थोड़ा बेच करके जो भी हो जाए जितने भी पैसा मिल जाए। किंतु वो तांबे के घड़ा जो है ऊपर चढ़ा ऊपर लटका था, उसके हाथ नहीं लग रहा था, तो उसने क्या कि उसने पता ही उसको किया कि शिव जी के ऊपर चढ़ गई मूर्ति के ऊपर चढ़ गई, और चढ़ करके वो घड़ा जो उतारने लगे। इतने समय शिव जी प्रकट हुए, बार मांग तू बेटा डर गया बोले क्यों, बोले देखो आज तक लोग तो मुझे पानी चढ़ाता है बेलपत्ता चढ़ाता है, कोई अपना भी चढ़ाते नहीं कोई अपना भी चढ़ाते है, आप सर्वस्व देते क्या, देखो तू आज जो है मुझे सब कुछ दे दिया, चुप बेटा तू जो मांग है मांग ले। देखो शिव जी कैसे है? ये मतलब मैं नहीं कर रहा जो आप शिव जी के सिर पर मत करना, ये कहानी के तात्पर्य है शिव जी के, देखो भावना कितना है कितना, हमें कोई थोड़ा गाली दे तो हमें गुस्सा आ जाता है, हमें ऊपर पैर देकर कोई चले तो हमें गुस्सा, आप लोग कहते हैं कोई थोड़ा आपके पैर लगा देगा तो आधा है क्या, देख नहीं पाते हो इंडिया में बोलते हैं कि देखो शिव जी कितना उदार है, यही शिव जी की विशेषता। कितना मैं शिव जी के महिमा वर्णन करूं,
जितना भी बोलते जाए हजार मुख से शिव जी प्रणाम। और शिव जी के मैं ही एक बताता हूँ, देखो रामायण की एक कथा बताता हूँ, अनेक रामायण में अनेक शिव जी के महिमा एक नहीं है, और कितने पुराण में कितने कितने शिव जी के महिमा है। ऐसे कई शास्त्र नहीं है जहां पर शिव जी की कथा नहीं आती, कहीं भी शास्त्र में देख लीजिए, भागवत से लेकर के पुराण से लेकर महाभारत से लेकर के रामायण से, ऐसे जगह नहीं है जहां पर शिव जी की कथा नहीं है। क्यों? शिव जी भगवान के प्रिय भक्त है, जितने भी भक्त है मैंने कहा ना सबसे शिव जी। एक कथा मैं कहता हूं, आप लोग अभी भी सुना ना, शिव जी कैसे रहते, दिगंबर कहा जाता है, वो कपड़े पहनते नहीं, कभी कभी व्याघ्र चर्म शेर के जो है खाल को जो पहन लेते हैं, गले में मुंडो माला लगा लेते हैं और सांप लगाते हैं, क्यों? ये वैराग्य के पति है, और शमशान भूमि की जो है छाई भस्म लगाते हैं, दिखाते हैं शरीर के परिणाम क्या है, छाई भस्म। एक दिन मट्टी बन के आया तू हाथ पसार के जाएगा, कंचन काया मट्टी मिट्टी होगी, चर्चा होगी गली गली, राम नाम के हीरे मोती मैं देश देख रहा हूं गली गली। हमारे वृंदावन में एक कीर्तन होती है, एक दिन इस शरीर के परिणाम क्या हो जाएगा, मिट्टी में गाड़ दे तो कीड़ा खा करके टट्टी कर देंगे, और यदि आग में जला दे तो छाई भस्म हो जाएगा, इससे आप कुछ नहीं। इसलिए तो कहा कांचन काया मिट्टी होगी, चर्चा होगी गली गली, और कुछ नहीं। इसलिए शिव जी इस संसार को देखा अनित्य, जितने भी बड़े बड़े मंदिर है सब मंदिर में जाने कितने कितने वैभव, किंतु जितने शिव मंदिर देखो बहुत सारे सारे उसमें कोई वैभव नहीं है। शिव जी नहीं चाहते, शिव जी चाहते जितने वैभव जो है हमारे प्रभु कृष्ण के नाम के लिए हो, भगवत शिव जितने पुष्प है भगवान शिव जी कहते हमें प्रभु के चढ़ाओ। देखो आपके यार प्रसन्न हो गया, भगवान रामचंद्र भी है कृष्ण भी है, देखो तो भगवान रामचंद्र जी गले में कितने सुंदर माला लगा है, मात्र शिव जी के गले में कहां माला है। शिव जी कहते हैं मुझे नहीं चाहिए, मेरे प्रभु के दो, प्रसन्न हो जाते। सेवक चाहते क्या, अपने सेव्य वस्तु की सबको सेवा हो। इसलिए शिव जी भी नहीं चाहते हमारे अच्छी मंदिर बने, सोने के मंदिर बन जाए, शिव जी नहीं चाहते मेरे प्रभु के हो। इसलिए शिव जी बहुत दीनहीन होकर के रहते हैं, और कोई वैभव विलास नहीं चाहते। कैलाश में शिव जी रहने लगे, बर्फ बर्फीली देश है, ठंडी ठंडी हवा भी चलती है, पार्वती देवी साथ में। एक दिन देवी पार्वती बोली, नाथ आप पुरुष चाहते हैं, मैं स्त्री चाहती हूं, यहां पर कोई मकान भी नहीं बनाया, कुछ भी नहीं है, कम से कम कपड़े बदलने के लिए थोड़ा बहुत तो प्राइवेसी होना चाहिए ना, पर एक साधारण की बात है। शिव जी बोले उधर तो कोई आप लोग प्राइवेसी करने के लिए वो क्या वहीं कपड़े का पेड़ पौधा लगा दे पर्दा लगा, पर उधर भी क्या करेंगे, उधर तो कुछ नहीं है कैलाश में। इसलिए देवी पार्वती बहुत करके कहने लगे, ना मेरे लिए तो कोई एक मकान थोड़ा सा तुमको प्राइवेसी बना दो, कम से कम स्नान के उपरांत कपड़ा चेंज करना ये तो करें। शिव जी बोले, देवी हमारे पास टाइम फाइम नहीं है ये मकान बनाने का, शादी तो तुम्हारे साथ हो गए किंतु हमारे पास टाइम नहीं है, प्रभु के भजन करूं, राम नाम जप करूं, विलास स्मरण करूं, न तेरे लिए मकान बना। किंतु बार बार कहने पर शिव जी ने किया कि तीन बर्फ के सिल्लियां होती है ना, बर्फ के जो सिल्ली होती है तीन, तो है एक तरफ इधर एक रखते इधर रख दिया और ऊपर में एक भी सिली चढ़ा दी, चलो एक प्राइवेसी हो गई, किंतु ठंडी के समय तो ठीक रहती है और थोड़ा बहुत हवा चलती है, गर्मी हवा चलती है, धूप आ जाती है तो वो क्या हो जाता है, गल गया। तब शिव देवी बोले, तुम तो करोगे नहीं, शादी तो किया है, नौ गृह गृह नीचे उच्च थी, घर वाली तो है किंतु घर कहां है, गृह से कहा जाता है जिसमें गृहिणी रहते पत्नी रहते, किंतु घर भी नहीं है, पत्नी तो है, घर कहां है। तो पार्वती देवी एक दिन बोले क्या करिए, एक दिन करते करते शिव जी के एक परम भक्त जो है कौन है, इसको धन कुबेर कहा जाता है, नाम सुना है धन कुबेर का, जिसमें सरस धन आता है, ये शिव जी के चेला था,
तो एक दिन घूमते घूमते धन कुबेर जो है नाम याद रखा क्या बोला धन कुबेर है लोग गणेश और धन कुबेर के पूजा पूजा करते दीपावली के दिन दीवाली के दिन सदा आप लोग करते कि नहीं करते हैं हम लोग मथुरा वृंदावन में तो देखते हैं सब घर में गणेश जी और धन कुबेर को ओम कुबेराय नमः तो जरूर करते हैं मंत्र जप करके पूजा करते हैं कितने लोग धन की प्राप्ति के लिए कुबेर का धन के अधिष्ठान तो कुबेर जी आगे तो देवी पार्वती ने सारी बात सुनाई अपने पति देव के बैरा को ना कोई घर बनाया ना तब इसका सुन करके भाई शिष्य तो है भाई शिष्य के कर्तव्य तो है गुरुदेव जैसे चाहते हैं कुछ बना दे सभी लोग गुरु की सेवा करना चाहते तो कहने लगे गुरु माता आप बताइए मेरे लिए कोई सेवा हुआ बताइए तो बोले देख क्या बात तेरे गुरुदेव शिव जी तो कोई मेरे तेरे गुरुदेव तो कोई कुछ करना नहीं चाहते तो कम से कम एक छोटा ही एक मकान यहीं पर मुझे बना दे तो कुबेर जी धन कुबेर कहने लगे गुरु माता ऐसी कोई बात नहीं मेरे पास धन बहुत है जितने जैसे सबसे विश्व ब्रह्मांड में जितने सबसे सुंदर मकान आपके मैं बना देता तो उन्होंने की धन कुबेर ने की सुंदर एक मंदिर बनाया विश्व ब्रह्मांड में जितने सुंदर और जितने धन लग सकते हैं उतने सुंदर मंदिर बना दिया बिग पैलेस बना दिया तो व्हाइट हाउस से भी बहुत बड़ा है मैं क्या बताऊं व्हाइट हाउस वाशिंगटन में व्हाइट हाउस हाँ क्या बात इतना सुंदर और मार्बल पत्थर ना ग्रीन लाइट ना क्या क्या मिला तो समझ में नहीं आता है तो इतने नाजनी कितने मणि मुक्त आदि भाई धन को धनी है जितने धन लगे बना दी तो भाई बनाने के बाद देवी पार्वती शिव जी के बोले नथ घर तो बन गया अब घर में प्रवेश करें भाई हमारे भारतीय सभ्यता वेद के अनुसार मकान के बाद जो है गृह प्रवेश की विधि है जिसमें हवन आदि करा करके ब्राह्मण आदि के सेवा के पश्चात पति पत्नी पूर्ण कलश कुंभ लेकर के गृह में प्रवेश करते हैं उसके कहा जाता है गृह प्रवेश कहा जाता है समझ में आ रही गृह प्रवेश तो ये गृह प्रवेश जो होगा ये कौन कौन करेगा भाई यज्ञ कौन करेगा हवन आदि कौन करेगा सबसे अच्छी ब्राह्मण होना चाहिए जो अच्छी तरह से सुंदर रूप से वेद मंत्र उच्चारण कर सके शिव जी चिंता करने लगे जितने भी ब्राह्मण है वेद मंत्र जप करने वाले है रावण से कोई बड़ा नहीं है आप लोग मत सोचना रावण ऐसे है रावण मुनिपुत्र थे विश्वसरवा मुनि के पुत्र थे मुनिपुत्र हो और ब्राह्मण कुल में भी है संगदोष में वो राक्षस बन गया दूसरी बात है इतना सुंदर रावण वेद मंत्र उच्चारण करते थे आप लोग विश्वास नहीं आप देखना वो राम के रामायण टीवी में देखना राम जब रावण जब रामचंद्र शिव जी की जब स्तुति करते ना इतना सुंदर उच्चारण आदि करते वेद मंत्र आदि के द्वारा शिव जी मूर्ति से नृत्य शुरू कर देते हैं आप देखना इतना शिव जी सुंदर वेद मंत्र के द्वारा स्तुति आदि करते रावण रावण इतने सुंदर वेद मंत्र के द्वारा स्तुति आदि करते हैं शिव जी अपने विग्रह से प्रकट रूप में नृत्य करना शुरू कर देते हैं इसलिए रावण इतना उच्च कोटि के था तो शिव जी बोले रावण के बुलाया जाए और रावण यज्ञ आदि करे तो रावण आगे बोले कितने दिन यज्ञ करना है रावण बोले मुझे एक महीने तक मुझे सारे वेद मंत्र के द्वारा एक एक मंत्र बेल पत्र के द्वारा शास्त्र में विधि है घी में बेल पत्र देकर के एक एक मंत्र लेकर के उसमें आहुति देना एक महीने तक यज्ञ करना है ठीक है करो भाई ब्राह्मण के जैसी इच्छा तो एक महीने तक शिव जी ने यज्ञ किया और यज्ञ आदि करने के बाद एक महीने के बाद उसके बाद पूर्णाहुति हुई पूर्णाहुति नारियल माला पुष्प आदि कुछ लेकर के पूर्णाहुति पूर्णाहुति के पश्चात गृह में प्रवेश की विधि है भाई गृह के प्रवेश की विधि है तो जो ब्राह्मण की दक्षिणा देना पड़ता है उसमें ब्राह्मण के दक्षिणा देना पड़ता है तो बोले देखो जिसने इतने एक महीने तक तो आपके साथ लड़ाई किया मैंने यज्ञ किया है उसको तो दक्षिणा देना चाहिए कितना दक्षिणा देना चाहिए
98 देना होगा क्या? 98 जानते होगी, शायद आप लोग नहीं जानते, 50 पैसा पहले था, अभी तो 50 पैसे भिखारी भी नहीं लेते। हाँ, इंडिया में आप जाएंगे ना ट्रेन में, 50 पैसा क्या है, हम लोग 1 रुपया निकाल देते हैं, फेंक देते हैं, बोले 5 रुपया चाहिए महाराज। अरे बाबा, आजकल भिखारी के भी आप क्या बताओ। इंडिया में आप लोग जो सफर करते हैं ना, शायद आप लोग जाते होंगे कहीं जाओ, बोल मतलब 1 रुपया दे दो तो उनके संतुष्ट है, 50 पैसा दे, 98 दे तो वो बाहर से फेंक देंगे। हाँ, अच्छा आप बताओ, जो 1 महीने तक तो आपके साथ लड़ाई की, माने जग्गा आदि किया, उसके दक्षिणा क्या देना चाहिए? देवी शिव जी बोले, देवी आप बताओ, ब्राह्मण दक्षिणा है। देवी बोले, देखो मेरे पास तो पैसा है नहीं, ये तो नहीं है जे भाई, इंडिया में होता है पति कमाते हैं, पत्नी के पास राख देते हैं, जा तू घर में सारे सामान ला। भाई हम लोग के देखा माता पिता को, पिताजी कमाते हैं, माँ को हाथ में दे देते हैं, माँ सारे संसार की देखभाल करते हैं, पिताजी को देखते नहीं। किंतु आप लोग के देश में तो मुझे पता नहीं है, स्वयं दोनों अलग अलग ऐसे बोले, ऐसा नहीं होता। चलो हमारे भारत के इतिहास बहुत अच्छी बात है, हम लोग देखा अपने पिताजी कमाते हैं, माँ के हाथ में देते हैं, हमारे माँ जो सारे संसार संभालते हैं। शिव जी पार्वती देवी बोले, देखो आप तो मुझे कुछ दिया नहीं यार, मेरे पास कुछ पैसा ही है नहीं, बोले आप दो, वो बोले आप दो, वो बोले दो। शिव जी बोले, मेरे पास लोमड़ी छोड़ के तो कुछ है ही नहीं भाई, देना ही तो पड़ेगा अभी ब्राह्मण दक्षिणा। शिव जी चिंता करने लगे, हाँ दक्षिणा तो देना पड़ेगा। शिव जी क्या बोले जानते हो? बोले राम ए रावण चप, तू ये पूरा जो है शुद्ध मंदिर के जो है तू ले, वृंदावन बिहारी लाल सारे उसको रावण के दान कर दिए, तू ही तुमको जो है ये मैं ब्राह्मण दक्षिणा तो दे दिया। देवी देखते रहे, हाय हाय क्या ऐसे संसार में कोई व्यक्ति हो सकता? शिव जी इतने उदार होते हैं, शिव जी के महिमा जितने भी बोलते रहे उससे कमी हो जाता है। इसलिए तदय वैष्णवानंद यथा शंभु निम्नानंद यथा गंगा। और शिव जी के कोई भी आ जाते हैं, श्रीमद भागवत में वर्णन हो रहे हैं, जो लोग आप लोग श्रीमद भागवत का अध्ययन करते हैं है? और कितने 5 मिनट लगे है? इसमें हमारे परीक्षित महाराज एक प्रश्न उठाया, श्रीमद भागवत जो लोग आप अध्ययन करते हो मैं अब बताता हूँ, उसमें परीक्षित महाराज सुखदेव गोस्वामी पर बोले, महाराज मेरे समझ में नहीं आ रहे, जो नारायण लक्ष्मीपति और नारायण उनके भक्त दरिद्र होता है, और जो संपूर्ण जिस शिव जी के जितने भक्त है वो धनी होता है, मेरे समझ में नहीं है कारण क्या। जो स्वयं निर्वस्त्र होकर के रहते हैं, दिगंबर होकर के रहते हैं, जिसको शरीर पर जितने छाई भस्म लगाते हैं और उनकी उपासना करने वाले भक्त लोग धनी बनता है, और लक्ष्मीपति नारायण जो होते हैं जो धन देने वाले है और उनके भक्त दरिद्र है, मेरे समझ में नहीं आ रहे, इस तत्व को मुझे बताइए। यही प्रश्न उठा रहे हैं, उस कथा को सुन करके स्वयं सुखदेव गोस्वामी पाद बोले, हे महाराज परीक्षित, इसमें एक रहस्य छिपी है। भगवान विष्णु जो धन देते हैं वो धन ही जगत के धन है, जिसको प्रेम धन कहा जाता है, संसार उसको समझ नहीं पाते। और शिव जी संसार शिव जी जो धन देते हैं लौकिक धन आदि दे देते हैं, और उसमें लोग दुखित हो जाते हैं, ऊपर से तो सुख मानते हैं किंतु अंतों में बाग भी दुख हो जाता है। इसलिए उन्होंने ये कहानी सुनाया, जिस कथा को कहा जाता है ब्रिकासुर के उपाख्यान कहा जाता है, अथवा भस्मासुर कहा जाता है। भस्मासुर एक था, एक असुर था, वो एक दिन घूमते घूमते कैलाश में आ गए, और कैलाश में आकर के देखे देखा तो शिव जी के साथ ही जो है उनके पत्नी पार्वती देवी बैठी। भाई हमारे 2 आंख होती है, एक होता है काम चक्षु होता है और एक होता है प्रेम चक्षु होता है। प्रेम से किसी को देखना और काम से किसी कुछ देखना होता है। जितने असुर लोग होता है उनके तो प्रेम चक्षु नहीं होता है, उनके क्या होता है? काम चक्षु होता है। वो जब देवी को देखा इतने सुंदरी, उनके हृदय में काम उत्पन्न हुई, विचार करने लगे इसको कैसे हड़प लू, किडनैप कर लू। किंतु जहां पर शिव जी और शिव जी कैसे बैठे हैं हाथ में त्रिशूल लेकर के, ये साधारण नहीं है, ये देखा शिव जी के पास जो है त्रिशूल, जहां पर शिव जी होते हैं ना उनके सामने त्रिशूल रहता है,
बहुत खतरनाक है। वो विचार मणिमन विचार करने लगे, शिव जी के पुत्र को कैसे हरूं, हरण कैसे करूं, किडनैप कैसे करूं। तो नारद जी के रास्ते में नारद जी से मिले, नारद जी सब जानते हैं, कहने लगे भाई देखो एक काम करो, शिव जी को उपासना करो, शिव जी प्रसन्न हो जाएंगे, जो वर मांगो दे देंगे। भाई शिव जी है ना, जो मांगोगे, इसका नाम है आशुतोष, अति जल्दी जल्दी वो प्रसन्न हो जाते हैं। कुछ भी मांगो, आज बीस भी मांगो, जहर भी मांगो, कुछ भी मांगो, वो दे देंगे शिव जी। हाँ शिव जी हमारी ऐसे है, देखते नहीं है। तो नारद जी ने कहा देखो तुम शिव जी की उपासना करो, बोले क्या बहुत उसके यज्ञ करो। तो विकासुर ने किया कि एक यज्ञ करने लगे हर सैक्रीफाइस, और उसमें अपने अंगों को काट कट करके आहुति देने लगे। बोले ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, हाथ को काट कट करके अंगों को काट कर। शिव जी डर गए, शिव जी जानते हैं भाई जो आप आए हैं ठाकुर जी के पास, ठाकुर जी के जानते नहीं है आपको क्या बोल मांगना है, क्या मांगना नहीं है, ठाकुर जी जानते हैं सब मन की बात। इसलिए शिव जी विचार करने लगे थे असुर है, नमः शिवाय तक कर रहे हैं किंतु उसके मन की भावना तो मेरे पुत्री का हरण करना, इसलिए शिव जी आगे नहीं आ रही। किंतु वो विकासुर ने क्या किया, अपने गला को काट कर जब आहुति देने लगे तब शिव जी प्रसन्न रह नहीं सके। शिव जी परम प्रिय करो बेटा वर्मा, क्या मांगना चाहते हो। वो विकासुर बोले वर देना तो वर दो, मेरे हाथ में ऐसे वर दे दो जिसके सिर पर रख दू वो छाई वस्त्र हो जाए। शिव जी कहे एवं वस्तु चल। तो वो बोले बहुत अच्छी बात है, पहले तुमको मैं देख लेता हूं। अरे इतने लंबी हो विकासुर, इतने लंबी हाथ बढ़ाया और शिव जी के पास शिव जी मारे में क्या कर रहे हो। बोले आप जानते नहीं हो, मैं परीक्षा कर लेता हूं। शिव जी बोले अरे तुम मूर्ख, मुझे मारने के लिए पास कर। शिव जी तो दौड़ने लगे, शिव जी दौड़ते दौड़ते भगवान विष्णु के पास गए और उसके पीछे पीछे विकास को दौड़ने लगे। भगवान के पास जाकर बोले हे भगवान विष्णु आप मुझे रक्षा करो, सारी इतिहास सुनाए। भगवान विष्णु बोले शिव जी बोले बाबा तुम ऐसे क्यों करते हो, क्यों करते हो। बोले प्रभु आप तो मेरे रक्षक है इसलिए मैं चिंता ही नहीं करता हूं, और मेरे पास कोई भी आ जाता है जो मांगते हैं वही दे देता हूं, क्या करूंगी। जीवों के दुख देख करके मेरे हृदय पिघल जाता है। शिव जी वास्तव है कोई दुखी हो कुछ भी हो जाता है, कोई भी कुछ मांगे, पुत्र मांगे, कन्या मांगे, स्त्री मांगे, कुछ भी मांगे भगवान शिव जी दे देते हैं। भगवान विष्णु बोले तुम संभाल करके चलना चाहिए बेटा। बोले प्रभु क्या करो, दे तो दिया आप रक्षा कीजिए। भगवान बोले विष्णु बोले अच्छा ठीक है यहाँ पर रुको। भगवान विष्णु की साक्षात सुंदर ये ब्रह्मचारी के रूप बनाया और दौड़ते भगवान अपने जोग में के सुंदर एक स्थान भी बनाया जहां से वो वृकासुर आ रहे थे। ब्रह्मचारी इतने सुंदर है जहां स्वयं भगवान विष्णु ब्रह्मचारी रूप धारण कर खड़े हो गए और बोले हे वृकासुर कहां जा रहे हो। अरे तेरे साथ बात करने मेरा समय नहीं है वृकासुर बोले। अरे बता दे कौन सी क्या बात हुई। तो शिव जी बोले गए वृकासुर बोले तुम शिव जी को देखा, अरे शिव जी के क्या करना है, अरे शिव जी की तो मैं भी आराधना कर रहा हूं, आप बताओ ना। विकासुर ने बताया मेरे हाथ में जो है ये वर दे दिया इसलिए मैं उनको परीक्षा करना चाहता हूं। भगवान विष्णु बोले शिव जी एक विकासुर तो एक मूर्ख है, मेरे बात सुन, मैंने कितने साल से मैं उनको आराधना कर रहा हूं और कितने बार शिव जी भी मेरे हाथ में ऐसे ही वर दे दिया, ये जिसके सिर पर हाथ रख दूं वो छाई बस बोलू, तू मूर्ख है, इतने समझते नहीं हो, विश्वास नहीं है तो अपने हाथ को रख लो सिर पर, देख लेना, देख मेरा हाथ नहीं पर दिया था, मैं अपना हाथ सिर पर रख लो, देख माथे पर रख, कुछ नहीं होता। विकासुर भगवान की ऐसे सुंदर मुस्कान, मंद मुस्कान और उनके महीन रूप देखकर तो मोहित हो गए। ठीक बोल रहे, बेकार बेकार पगला के पीछे मैं क्यों दौड़ रहा हूं, पहले तो अपने परीक्षा कर लेता हूं। बोले शिव जी ने किया, विकासुर ने किया कि अपने हाथ पर ये अपने हाथ को सिर पर रख दिया, रख देने से बस वृंदावन बिहारी लाल की जय, जय श्री राम। ऐसे हमारे उदास चित्त वाले जो है भगवान शिव जी है, वही शिव जी के आते हैं पास आ जाते हैं सबको दे देते, किंतु हम लोग शिव जी के पास क्या मानेंगे। मैं आप समय नहीं लेता हूँ,
शिव जी के पास देखो अपने कर्म के अनुसार कुछ कुछ मिला, धन संपत्ति वो अपने कर्म से आया। पूर्वाद विचलन धर्म, पूर्वाद कर्म, पूर्वाद विद्वान, पूर्व धर्म आएगा। शिव जी के पास मानना है, यही मान लीजिए भगवत भक्ति मान लीजिए है। हे शिव जी आप कृपा करके मुझे भक्ति प्रदान करें है। और क्या मांगना है शिव जी के पास है? आप तो धन संपत्ति स्त्री पुत्र साथ में कोई नहीं जाएगा है, जाएगा एकमात्र भगवत भक्ति। इसलिए शिव जी के पास भगवत भक्ति मांग लीजिए, देखो आप लोग के जीवन सफल हो जाएगा। बोलो शिव जी महाराज की जय, जय भोले बाबा की जय, जय जय श्री राम। थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद महाराज जी।